Assalamu alaikum guys, I am back with another PUBG mobile video. I hope you guys will like and enjoy. तो यहाँ पर फायरिंग होती है और जैसे ही मैं बाहर आता हूँ तो मुझे दो बंदे दिख जाते हैं। इसे मैं फिनिश कर लेता हूँ। और जैसा कि आप देख सकते हैं पुचंकी को कोई प्रो बंदा भी नहीं दिख रहे। सारे रैंक पुश के बच्चे सारे छुप गए हैं। चंकी के बैक एक गाड़ी आती है और इसे मैं स्प्रे देता हूँ, एक नॉक हो जाता है जैसा कि आप देख रहे हैं। किधर छुप रहे हो? सबर कर मेरे पुत्र। सर्कल के अंदर यहाँ गाड़ी आ जाती है, गाड़ी वाले को भी टाटा बाय बाय कर लेते हैं। हुई गाड़ी को तो छोड़ो, गाड़ी को भी उड़ा दिया। शूट करने के बाद वापस मैं घर में चला जाता हूँ। यहाँ ड्रॉप नज़र आ जाता है तो इसके पीछे मैं चला जाता हूँ अपने टीममेट्स को बग़ैर बताए, ताकि वो मुझसे ओम ना ले और खुशकिस्मती से और यहाँ भाई को ओम मिल गई। अब आओ रैंक पुश के बच्चों, अब आओ, कहाँ छुप के बैठे हो? अभी देखेंगे। ओम से सबको मारेंगे। अब निकलो रैंक पुश के बच्चों, कहाँ छुपे हो? यहाँ पर मैं टीममेट्स के साथ जोन में चला जाता हूँ। यहाँ जोन में इस घर में वे दो बंदे होते हैं तो इसे मैं एक नेट करता हूँ, वो बच जाता है। दूसरी नेट से भी बच जाता है। तीसरे नेट से वो नॉक हो जाता है एक, लेकिन किल मुझे नहीं मिलता। मुझे लगा कि एक बंदा है लेकिन वो दो निकले, लेकिन यहाँ मैं मरते मरते बच गया। नॉक होने से मैं बच गया। भाई यहाँ ये भाई साहब रैंक पुश का बच्चा, ये लो, ओम की शॉट देकर नॉक हो गया। जोन भी आखिरी जोन है। 12 में तो 4 हमारे आदमी है, तो रह गए 8 अभी भी ज़िंदा है। आने दो सबको, हम वैसे भी सर्कल के अंदर है। सब्र कर मेरे पुत्र, सब्र कर, थोड़ा सब्र कर। यहाँ पर मैं हील करता हूँ और टीममेट नॉकआउट। और यहाँ से एनिमीज़ पर जोन आ जाता है और इसी के साथ चिकन डिनर।